इसका ट्रैप ऊपर से नहीं निकलेगा। और इसी तरीके से यहाँ पे आप देख सकते हैं छड़ना इसका बाहर आ जाएगा जैसे ही हम उसको टाइट करेंगे। तो अब इसका ये वाला कवर भी एक साइड पे कर देते हैं। अब इसको दोबारा उल्टा करते हैं। यहाँ पे 11 नंबर के 3 अदद काबले लगे हुए हैं। यहाँ पे हो सकता है कि 13 नंबर के भी लगे हों। तो तीनों काबले हमने खोल लेने। उसके बाद इसकी मोटर जो है बिल्कुल सेपरेट बाहर हो जाएगी। तो इसकी मोटर को हमने दोस्तों बाहर निकाल लेना। अब यहाँ पे इसके 3 अदद यहाँ पे काबले पेज लगे होते हैं। इसको भी हमने पेचकस की मदद से खोल लेना होता है। और उसके ऊपर एक जो है यहाँ पे छोटा सा एक कवर लगा होता है जो कि पानी वाटर प्रूफ के लिए भी काम आता है और मोटर को ठंडा रखने के लिए हवा का काम भी देता है। इसको भी हमने दोस्तों कुछ इस तरीके से प्लास से पकड़ के घुमा के इसको बाहर निकाल लेना होता है। बाज़ औक़ात यहाँ पे कई लोग छेनी का इस्तेमाल करते हैं तो ये कवर टूट भी जाता होता है। उसके बाद दोस्तों इसको हम ज़मीन के ऊपर रख के मारेंगे तो इसका स्टेटर यहाँ से बाहर निकल के आ जाएगा। तो ये मोटर हमने रूटर एक साइड पे कर लेना, स्टेटर को अलहदा कर लेना। और यहाँ पे जो है यहाँ पे हमने इसकी लीडें चेक करनी है। अक्सर औक़ात इसकी ये लीडें ख़राब हो जाती हैं। तो यहाँ पे किसी भी पेपर कटर की मदद से या किसी भी चीज़ की मदद से इसका यहाँ पे धागा काटेंगे और इसकी ये जो तारे होती है जहाँ पे इसके जॉइंट लगे होते हैं